ये लकड़ी आपके गले की और स्किन की हर समस्या का समाधान है। वीडियो एंड तक देखिए। मैं हैकमैन राहुल आपका स्वागत करता हूँ। अगर आपके गले में ऐसी भी कोई दिक्कत है, गला बैठ रहा हो, आवाज ना निकल रहा है, पिंपल वगैरह है, दाने होते हो, दर्द हो रहा हो, खांसी हो रही हो, खराश हो रही हो, बिल्कुल गायब हो जाएगी सिर्फ 20 रुपए की चीज लेके। और ये 20 रुपए की चीज एक जादू, मैं खुद ही नहीं मान रहा था। मैं हूँ मुलेठी। गले की खराश, खांसी और जलन, हजारों साल पुरानी आयुर्वेदिक ताकत। तो आज 15 दिन बाद मैं वीडियो बना पा। तो इसको आप नॉर्मल चबा के चूस के खा भी सकते हैं, मीठी बहुत ज्यादा होती है और आप पानी में उबाल के स्किन केयर के लिए ले सकते हैं। हैक्स के लिए सब्सक्राइब करें।